आज हम एक अद्भुत जानवर के बारे में बात करेंगे जिसे फिशिंग कैट यानी मछली पकड़ने वाली बिल्ली कहा जाता है। यह विशेष प्रजाति भारत के मैंग्रोव वनों में पाई जाती है, जहां ये अपने शिकार की तलाश में रहती है। फिशिंग कैट पानी में उत्कृष्ट तैराक होते हैं और ये अपने पंजों का इस्तेमाल मछलियों को पकड़ने में करते हैं। इनकी विशेषताएं इन्हें अन्य बिल्ली प्रजातियों से अलग करती हैं, जैसे कि मोटी और जलरोधक फर जो इन्हें तैरने में मदद करती है। दुर्भाग्यवश फिशिंग कैट विलुप्त होने के कगार पर है, क्योंकि उनके आवास पर मानवीय गतिविधियों का बड़ा असर पड़ रहा है। हमें इनके संरक्षण के लिए कदम उठाने होंगे ताकि भविष्य में ये अद्भुत जानवर हमारे साथ बने रहे। तो चलिए मिलकर फिशिंग कैट के संरक्षण की दिशा में काम